हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल जादू जीनियस। तो आज मैं बताऊंगा कि आपको बोर्ड कैसे बनाने हैं, वो भी बहुत सिंपल, बहुत बहुत बहुत। आप कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि कैसी लगी। और मेरी वीडियो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना, शेयर करना, कमेंट्स में भी डालना कि कैसी लगी आपको। तो चलो वो हम बनाना शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं कि ये कैसे दिखेगी। हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं मैंने एक पेपर निकाल लिया। अब देखिए, अब ऐसे लिखिए टू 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 टू। अब देखिए मैं क्या करूँगा। अब ये ऐसे किया, दोनों तरफ दोनों ऐसे करना है। इसको ऐसी ऐसी इसकी बीक बनाई, फिर ये मैंने बनाई स्टेम। अब ये बनाई इसकी आँख, ये बनाई दूसरी। तो अब देखिए मैं क्या करूँगा। देखिए मैं आज इतने दिनों के बाद इतनी मुश्किल से वीडियो डाल रहा हूँ। आपकी छुट्टियाँ पड़ गई होगी तो सही है, आप मस्त रहो। तो देखिए इतना हो गया। अब देखिए इसके पैर बनाने हैं ऐसे ऐसे। तो देखिए दोस्तों बन गई। अब मैं इसको और डेकोरेट करता हूँ। अब ऐसे भी कर सकते हैं। आपने मेरे इवनिंग की घोस्ट मोड का तो देखा ही होगा। उसमें मेरे दो और दोस्त भी आए थे। मेरी पेंसिल गिर गई, कोई बात नहीं। चलो दोस्तों देखिए अभी बन चुकी है। जरा एक मिनट में अपनी पेंसिल उठा लूँ जरा। ऐसी है। ओ मैं तो एक चीज भूल ही गया। देखिए दोस्तों, अब देख मेरी बर्ड बनने वाली है। अब चलो छोड़ो, पत्ते पत्ते नहीं बना रहा, बेग तो बनी हुई, छोड़ो। तो दोस्तों आपको ये लगी तो इसको लाइक करना जरूर ही जरूर, बट अनलाइक नहीं। तो दोस्तों थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी तो इसको कमेंट्स में जरूर बताना। तब तक के लिए बाय।